हेलो गाइस, ऑल ऑफ यू आर वंस अगेन वेलकम टू आवर क्लास ऑफ इंग्लिश वेयर वी लर्न द रूल्स रिगार्डिंग टू सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। इन आवर अर्लियर वीडियोस वी हैव लर्नड ऑल द रूल्स, इट मींस 30 रूल्स रिलेटेड टू द सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। ऑल दीज रूल मेक यू अंडरस्टैंड दैट वेयर यू हैव टू एडजस्ट द वर्ब अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। दिस इज कॉल्ड द सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, वेयर वी हैव टू एडजस्ट द वर्ब अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। सो टोटल वी हैव लर्नड 30 रूल्स इन आर 5 वीडियोज। सो दिस इज द लेक्चर 6, इट मीन्स दिस इज द 6th वीडियो, एंड इन दिस वीडियो यू विल गेट द समराइजेशन ऑफ ऑल द रूल्स, इट मीन्स 1 to 30 रूल्स यू विल गेट इन दिस वीडियो इन अ ब्रीफ वे। सो आर फर्स्ट रूल सेज, if the subject is singular use verb singular, and if the subject is plural use the plural verb for that. For example, he is a good boy, they are good girls. Okay, with the singular we use singular, with plural we use plural. Okay, all the example shows you. So now starts our second rule. There we learn in second rule, with need not and dare not, we have to use plural verb, always plural verb. Okay, for example, she need not go there. We cannot use she needs not go there. This is wrong. Okay, so what we have to use? Without s. First form, without s we have to use. Like in third example, he dare not oppose his father. But the exception of this rule says, when dare and need is used as main verb, then use singular verb with the singular subject, plural verb with the plural subject. For example, he dares. Here we have used first form plus s or es. He dares to face the difficulties. Okay, so our next exception says, exception you can call, or the not number 2 you can call. With the dare not and need not, we cannot use 2. Let us see example in 2. He dare not come here. Okay, now example number 4, you need not go there. Okay, but note number 3 tells us with dare and need. These are not in note. Now you have to note down that dare and need are used without a note. So here we can use 2. For example, number 1, he dares to oppose his teacher. Okay, third one, she needs to come here. So now come to our rule number 6. With this positional sentence, starting with if, as if, as though, if only, suppose, I wish, we wish, he wishes, she wishes, we use plural verb were, where imagination is shown. ठीक है, जहाँ पे इमेजिनेशन दिखाई गई है और इन पोजिशनल वर्ड से आपका सेंटेंस शुरू हो रहा है, तो आपको प्लूरल वर्ब वर शुरू करनी है। फॉर एग्जांपल, आप थर्ड में देखिए, इफ़ ही वर माय बॉस ही वुड सस्पेंड मी। तो चाहे वो ही है, चाहे वो आई है, चाहे वो दे है, सबके साथ हम वर लगाएंगे। बट एक्सेप्शन हमें क्या कहता है? In the conditional sentences starting with if, as if, as though shows real situation, then use singular verb with singular subject, plural verb with plural subject. Let us see and let us find out from our example number 2. Sneha looks as though she has been working. So with the Sneha we have used has been. This is singular subject, singular verb. ठीक है, कैसे डिफरेंस आया है कि यहाँ पे हमें रियलिटी का पता चल रहा है, लेकिन इसका जो मेन रूल क्या कहता है, जहाँ पे इमेजिनेशन होती है वहाँ पे हमने क्या लगाना है? प्लूरल वर्ब लगानी है, वो भी वर लगाना है। ठीक है, जहाँ पे इमेजिनेशन होती है वहाँ पे, लेकिन जहाँ पे रियलिटी है वहाँ पे सिंगुलर वर्ब के साथ सिंगुलर ही सब्जेक्ट लगाओगे। ओके, नंबर 4 रूल हमें बताता है, विद द ऑप्टेटिव, इन ऑप्टेटिव सेंटेंसेस वी हैव टू यूज प्लूरल वर्ब। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, लॉन्ग लिव आर फ्रेंडशिप, गॉड सेव द किंग।
Now let us come to rule number 5. When two subjects join with and, then we have to use plural verb. It's good. Ravi and Kavi have done well in the examiner, in the examination. Radha and Shama are coming together. Okay. But the note 1 says with the pair word. With the pair word, for example, bread and butter, rice and curry, hammer and sickle, slow and steady, truth and honesty, horse and carriage, crown and glory, rise and fall, coming and going, screaming and shouting, age and experience, eggs and bacon. We use singular verb because this shows the singular subject. Keval singular verb lagani hai. Example dekhi, bread and butter is my favorite breakfast. Okay, but note number 2 says, when the pair word, this one is, when the pair word is in the relationship, okay, when the pair words is in the relationship, then use plural verb. For example, my mother and father are proud of me. Okay, my uncle and aunt are coming to meet me. Okay, my brother and sisters are going to Agra. In this way, with the pair word, when they show relation, you have to use plural verb. Okay. Rule number 6, when two singular subjects join with and each carry article and possessive adjective, then use plural verb. फिर से सुनिए, when two singular subjects joined with and each subject carry article or possessive adjective, then use plural verb. ठीक है, वो क्या कहता है, दोनों ही सब्जेक्ट के साथ आर्टिकल लगे होंगे या पॉजिटिव एडजेक्टिव जैसे माय, योर, ऑन, ये लगे होते हैं, तो हमने प्लूरल वर्ब लगानी है. क्यों? इसका मतलब वो दो इंसान बन जाते हैं, डिफरेंट एंटिटीज बन जाते हैं. फॉर एग्जांपल, द प्रिंसिपल एंड द सेक्रेटरी वर देयर. वर लगाया क्योंकि प्रिंसिपल के सामने भी आर्टिकल द है और सेक्रेटरी के सामने भी, के आगे भी द ही लगा हुआ है. ठीक है, हम देखेंगे नेक्स्ट, सेकेंड लास्ट देखेंगे हम, अ पोइट एंड अ फिलोसोफर हैव कम. तो पोइट के साथ भी अ लगा हुआ है, फिलोसोफर के साथ भी अ, इसका मतलब दोनों अलग अलग इंसान हैं. लेकिन इसका एक्सेप्शन हमें क्या कहता है कि व्हेन टू सिंगुलर सब्जेक्ट जॉइन विद एंड बट ओनली वन सब्जेक्ट कैरी द आर्टिकल, देन वी हैव टू यूज सिंगुलर वर्ब. ओके, फॉर एग्जाम्पल, अ ब्लैक एंड वाइट कैट वॉज म्यूइंग. इट मीन्स देर इज ओनली वन कैट विच इज ऑफ ब्लैक एंड वाइट कलर. ओके, इफ इट कैरीज आर्टिकल विद बोथ द एडजेक्टिव, मीन्स अ ब्लैक एंड अ वाइट कैट, देन वी हैव टू यूज वर, बिकॉज देन इट शोड दैट इट वॉज द प्लूरल सब्जेक्ट. ओके, सो नाउ इट इज गिवन a black and white, it means here is only one cat. Okay, let's move to our next rule, that is the 7th rule. When two singular subject join with and each subject carry each and every, the word each and every with the subject, then use singular verb. चाहे वो each and every एक subject के साथ है, चाहे वो दोनों के साथ है, हमने हमेशा सिंगुलर वर्ब लगाने हैं. क्योंकि ईच, एवरी, ईदर, नीदर, और, नोर, ये सब इनके साथ क्या आता है, सिंगुलर वर्ब आती है. एग्जांपल देखिए, ईच पेन एंड पेंसिल इज रेड. ओके, ईच पेन एंड पेंसिल इज रेड. ईच बॉय एंड गर्ल इज लेबोरियस. ओके, दिस इज आर रूल नंबर 8. नाउ वी आर गोइंग टू लर्न. ओके, in our rule number 8, we learn that when three pronouns are given in a good sense, then we have to follow the rule of 2-3-1. Okay, it means first we have to use second person, then third person, then first person. For example, you, he and I are good friends. You, he and I are going to make a celebration. ठीक है, इसका मतलब ये कहना चाहता है, अगर अच्छी सेंस में तीन प्रोनाउन दिए हुए हैं, आपस में जुड़े हुए हैं एंड से, तो हमें 231 के रूल को फॉलो करना है. ठीक है, इसका एक्सेप्शन हमें क्या कहता है, एक्सेप्शन हमें कहता है व्हेन द थ्री प्रोनाउंस आर जॉइंड इन अ बैड सेंस. तो इन अ बैड सेंस वी हैव टू फॉलो द रूल ऑफ 1-2-3. फॉर एग्जाम्पल, आई, यू एंड ही आर गिल्टी.
आई यू एंड ही आर पनिश्ड फॉर द रॉबरी। ठीक है, इसका मतलब 123 का रूल फॉलो करना है जब वो बैड सेंस में होते हैं। ओके, चलिए लेट्स कम टू रूल नंबर 9। रूल नंबर 9 हमें कहता है ईदर नीदर के साथ हमेशा ही सिंगुलर वर्ब। विद ईदर एंड नीदर वी हैव टू यूज सिंगुलर वर्ब। फॉर एग्जाम्पल, बोथ द गर्ल्स आर हियर एंड ईदर इज गुड। ठीक है, इन दिस वे वी नाउ लर्न रूल नंबर 10। विद मैनी, आ गुड मैनी, आ ग्रेट मैनी, ऑलवेज यूज प्लूरल वर्ब। फॉर एग्जाम्पल, मैनी आर एबसेंट फ्रॉम द क्लास। ओके, लेट्स सी नेक्स्ट एग्जाम्पल। देर आर 2000 बॉयज इन सेंट एग्जेवियर स्कूल एंड अ गुड मैनी आर वेरी लेबोरियस। इट मीन्स मैनी, अ गुड मैनी, अ ग्रेट मैनी, वी हैव ऑलवेज कैरी द प्लूरल वर्ब, यानी कि इनके साथ प्लूरल वर्ब ही लगानी है आपको। ठीक है, लेकिन लेकिन इसका एक्सेप्शन हमें क्या कहते हैं, मैनी आ, मैनी आ, मैनी एन ऑलवेज कैरी सिंगुलर वर्ब। ठीक है, जो हमारा मेन रूल था वो कहता है आ मैनी, लेकिन अब हम कर रहे हैं मैनी आ। डिफरेंस समझिए, इस पहले वाले रूल में मैनी के आगे आ लगा हुआ है, लेकिन अब मैनी के बाद आ लगा हुआ है। ठीक है, सो मैनी आ बॉय गोज टू कॉलेज इन टाइम, मैनी एन ऑरेंज वॉज रोटन। ओके, सो नाउ कम टू रूल नंबर 11। विद द इनडेफिनिट प्रोनाउन एवरीबडी, यानी कि ह्यूमन बीइंग के साथ। ठीक है, विद द इनडेफिनिट प्रोनाउन एवरीबडी, समबडी, नोबडी, एनीबडी, एवरीबडी, समवन, नोवन, एनीवन, वी ऑलवेज यूज सिंगुलर प्रोनाउन ही, हिम, हिज एंड हिमसेल्फ। ओके, इसका एग्जाम्पल आप देखिए, फर्स्ट वन भी यू कैन ऑल्सो राइट डाउन। एवरी वन वॉन्ट्स टू क्वालिफाई इन द एनडीए एग्जामिनेशन। ठीक है, उसके बाद फोर्थ वन भी आप फॉलो कर सकते हैं, एवरीबडी शुड प्रोटेक्ट हिमसेल्फ फ्रॉम लू, यानी कि एवरीबडी के साथ हमने हिमसेल्फ लगाया है। लास्ट वाले में भी एवरीबडी के साथ हिज लगाया है। ठीक है, बट द एक्सेप्शन, एक्सेप्शन इज विद द थिंग्स, विद द थिंग्स, जैसे एवरीथिंग, समथिंग, नथिंग, एनीथिंग, वी यूज प्रोनाउन इट, इट्स एंड इट्सेल्फ। एग्जाम्पल यू कैन सी, एवरीथिंग लुक्स ब्यूटिफुल इट्सेल्फ। ओके, रूल नंबर 12 सेज विद द इनडेफिनिट प्रोनाउन वन वी हैव टू यूज वन वंस एंड वन सेल्फ। इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, सेकेंड वन में वन शुड लव वंस कंट्री, वी कैन नॉट राइट वन शुड लव हिज कंट्री, नो इट्स रॉन्ग, बल्कि हम लिखेंगे वन शुड लव वंस कंट्री। ओके, रूल नंबर 13 सेज विद अ नंबर ऑफ, अ लार्ज नंबर ऑफ, अ ग्रेट नंबर ऑफ, we have to use plural verb because these shows the plural subjects. okay, for example, a number of students were present, was present nahi aayega, matlab bahut sare hain, to a number of students were present, it's given here. okay, lekin iska exception kya kehta hai, with the number of we have to use singular verb. theek hai, kya difference dikhai diya कि मेन रूल में है अ नंबर ऑफ, लेकिन एक्सेप्शन में क्या है, द नंबर ऑफ। ठीक है, तो जहां पे द नंबर ऑफ आ जाए वहां पे सिंगुलर। इसका सेकंड वाला एग्जांपल देखिए, द नंबर ऑफ बॉयज इज 40। ओके, लेट्स मूव टू रूल नंबर 14। विद द बोथ, सेवरल, वेरियस, वी यूज प्लूरल वर्ब बिकॉज दीज आर द प्लूरल सब्जेक्ट। ठीक है, जैसे बोथ द गर्ल्स आर वेरी इंटेलिजेंट। ओके, सेवरल बॉयज आर प्लेइंग क्रिकेट, इस तरह से लिखेंगे हम। ओके, नाउ कम टू रूल नंबर 15। विद फ्यू, आ फ्यू, वेरी फ्यू, वी ऑलवेज यूज प्लूरल वर्ब बिकॉज दीज आर ऑल्सो प्लूरल सब्जेक्ट्स। फॉर एग्जाम्पल, मैनी वर पनिश्ड बट अ फ्यू वर गिल्टी। थर्ड वन देखिए, वेरी फ्यू गर्ल्स आर लेबोरियस। ठीक है, फिफ्थ वन देखिए, फ्यू ऑफ दीज पेंस आर इन ऑर्डर। ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा है रूल नंबर 16, नन ऑफ। विद नन, नन ऑफ, वी यूज सिंगुलर वर्ब। ठीक है, फॉर एग्जांपल, नन हैज गोन येट, नन ऑफ दिस मनी इज योर्स। ठीक है, ऑल्दो इन सम ऑफ द केसेस वी यूज प्लूरल, बट मोस्ट ऑफ द टाइम यू हैव टू यूज सिंगुलर वर्ब। आप एक ही चीज याद रखिए कि बस हमने सिंगुलर वर्ब लगानी है। ठीक है, इट्स गुड। So now come to our next rule, that is the 17th rule. With the all, we have to use singular verb. Like all is well, all is ready.
But when all refers to human being and the things of human being, then we use what? Plural verb. For example, all are well. अगर मैं पूछती हूँ how are you, you will say we all are fine. ठीक है? So with human being we have to use plural verb. Otherwise we have to use singular verb with all. Okay? चलिए. गुड गुड. सो दीज आर सम ऑफ द थिंग्स हैव गिवन टू यू कि चाहे जो भी फ्रेज जो भी वर्ड हो, अगर सिंगुलर नाउन है तो सिंगुलर वर्ब लगाइए, अगर प्लूरल नाउन है तो प्लूरल वर्ब लगाइए. लेकिन हमें एक रूल, थोड़ा सा परसेंटेज, परसेंटेज के साथ द परसेंटेज ऑफ जब लिखा होता है तो चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट है चाहे प्लूरल सब्जेक्ट है, हमेशा सिंगुलर वर्ब ही लगाएंगे. ठीक है? नाउ कम टू रूल नंबर 18. With little, a little, the little, we always use singular verb. ठीक है? Example देखिए, little is known about this man. Much has been done. ये हमारा rule number 18 था. आगे तो सिर्फ आपको समझा रखा है कि little का मतलब क्या होता है. आपको article determiner मिनर में कराया था ना कि little का मतलब होता है almost nothing, negative sense में. A little का मतलब होता है क्या होता है? पॉजिटिव सेंस में, एटलीस्ट समथिंग. ठीक है? द लिटल का मतलब होता है स्मॉल बट ऑल द थिंग्स. ठीक है? रूल नंबर 19 हमें कहता है व्हेन सेंटेंस स्टार्टेड विद देयर. ओके? व्हेन ए सेंटेंस स्टार्टेड विद देयर देन वी हैव टू यूज द वर्ब अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट यूज इन द सेंटेंस. जैसे कि देयर इज अ पैन ऑन द टेबल, पैन के अकॉर्डिंग इज लगाया है. लेकिन देयर आर फाइव पेन्स ऑन द टेबल, क्योंकि फाइव पेन्स है तो हमने क्या लगा दिया है? आर लगा दिया है. ओके? लेकिन इसका एक्सेप्शन में क्या कहता है कि व्हेन दिस प्लूरल नाउन शोज सर्टेन यूनिट सर्टेन अमाउंट, ठीक है, देन वी हैव टू यूज सिंगुलर वर्ब. कैसे? कि देयर इज ओनली अनदर 50 किलोमीटर्स टू गो, और 50 किलोमीटर हमें जाना है. यानी कि ये एक सर्टेन आपको डिस्टेंस दे दी जो और कवर करने हैं. ठीक है? देर इज 10 rupees टू पे, सिर्फ 10 rupees और देने हैं हमें. यानी कि ये भी एक सर्टेन अमाउंट दे दिया है. ठीक है? हाँ जी, ये सारा आपको समझाया हुआ है. रूल नंबर 20 में देखिए, व्हेन ए सेंटेंस स्टार्ट विद इट ऑलवेज वी हैव टू यूज सिंगुलर वर्ब इज. ठीक है? ओके? विद इट वी हैव टू यूज इज. ओके? एंड आफ्टर हु अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट वी विल यूज. जैसे कि इट इज आई, हु एम. इट के साथ तो इजी लगा हुआ है लेकिन हु के साथ सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग एम लग गया है. ठीक है? थर्ड में देखिए, इट इज, फिर से इट के साथ इज है. इट इज वी, इट आर वी नहीं होना चाहिए. इट इज वी हु आर हेल्पिंग यू, हु के बाद लगाइए आप, लेकिन इट के साथ तो हमने इज ही लगाना है. ओके? चलिए रूल नंबर 21 पे, इन नाउन इन अपोजिशन केस द वर्ब एग्रीज विद द फर्स्ट सब्जेक्ट. ठीक है? अपोजिशन का मतलब क्या होता है? एक्सप्लेनेशन होती है पहले की ही ज़्यादा. ठीक है? पहले को ही एक्सप्लेन कर रहा है वो वर्ड. तो पहला सब्जेक्ट हमारा कौन सा है? सुदामा. सुदामा द फ्रेंड ऑफ कृष्णा वॉज पुअर. ये अपोजिशन का केस है कि सुदामा के बारे में ही बोला है वो कृष्णा का फ्रेंड है, तो इसलिए वोज लगा दिया. जैसे कि हम सेकेंड में देखेंगे, यू माई फ्रेंड आर इंटेलिजेंट, यू माई स्टूडेंट आर इंटेलिजेंट. अगर हम सेकेंड को देखें तो माई स्टूडेंट इज आना चाहिए, लेकिन हमने पहले ही कहा है कि फर्स्ट सब्जेक्ट लगाना है, यू माई फ्रेंड आर इंटेलिजेंट. ओके? सो इन दिस वे नाउ वी विल लर्न आर 22 रूल. इन आर रूल नंबर 22, व्हेन टू सब्जेक्ट्स आर जॉइंड विद एज वेल एज देन वी हैव टू यूज द वर्ब अकॉर्डिंग टू फर्स्ट वन. फॉर एग्जाम्पल, द पब्लिशर एज वेल एज द राइटर्स हैज कम. हमने सेकंड सब्जेक्ट द राइटर्स के अकॉर्डिंग नहीं लगाना, लेकिन फर्स्ट सब्जेक्ट द पब्लिशर के साथ लगाना है सिंगुलर वर्ब. ठीक है? द पब्लिशर एज वेल एज द राइटर्स हैज कम. ओके? थर्ड वन को देख लीजिए, द राइटर्स एज वेल एज द पब्लिशर आर एक्साइटेड टू पब्लिश द बुक. ठीक है? सो नाउ कम टू द रूल नंबर 23. विद, विद द वर्ड विद टुगेदर विद अलोंग विद इन एडिशन टू एंड नोट लाइक अनलाइक इंक्लूडिंग एक्सक्लूडिंग बट बिसाइड्स एक्सेप्ट रैदर देन अकम्पनीड बाय हेडेड बाय गाइडेड बाय ग्वांड बाय कंट्रोल्ड बाय लेड बाय डोमिनेटेड बाय रन बाय विद ऑल दीज वर्ड्स वी ऑलवेज एग्री द वर्ब अकॉर्डिंग टू फर्स्ट सब्जेक्ट. बिल्कुल जैसे हमारे रूल नंबर 22 में था, बिल्कुल वैसे ही एग्री करेंगे.
एग्जाम्पल देखिए, द क्रिमिनल अलोंग विद हिज फॉलोअर्स वॉज अरेस्टेड. तो हमने फॉलोअर्स के अकॉर्डिंग वर्ब को एडजस्ट नहीं किया है, बल्कि क्रिमिनल्स के अकॉर्डिंग वर्ब को एडजस्ट किया है. आप थर्ड में देख लीजिए, ही एंड नॉट हिज ब्रदर्स इज फाउंड गिल्टी. ठीक है, ही के अकॉर्डिंग एग्री किया है, ब्रदर्स के अकॉर्डिंग नहीं करना है. आइए रूल नंबर 24 पे चलते हैं. व्हेन टू सब्जेक्ट्स जॉइन विद नीदर नोर ईदर और नॉट ओनली बट ऑल्सो देन यूज द वर्ब अकॉर्डिंग टू सेकेंड वन. ठीक है, जो पीछे वाला उसके अकॉर्डिंग यूज करना है. फॉर एग्जाम्पल, नीदर ही नोर आई वॉज गिल्टी. तो आई के अकॉर्डिंग सेट किया. आप थर्ड वाले में देखो, ध्यान से समझ आ जाएगा, ईदर द फादर और हिज सन्स वर पनिश्ड. ओके, नाउ लेट्स कम टू रूल नंबर 25. ओके ओके, 24 इज अगेन गिवन. यस, सो यू कैन जस्ट राइट दिस वन एज 25. With the relative pronoun who, which, that, we have to use verb according to the subject given in the sentence. For example, the girl who is playing, so is we used according to the girl. ठीक है, सेकेंड में देखिए, the girls who are playing, यहाँ पे आर लगाया है, जो who से पहले वर्ड था, the girls, उसके अकॉर्डिंग. ठीक है, ये हमारे 25 रूल्स कहता है. एक एक रूल को हम बढ़ाते चलेंगे. ठीक है, रूल नंबर 26 इज गिवन विद अ कार्डिनल एडजेक्टिव, जैसे 1, 2, 3, 4 और उसके साथ कोई प्लूरल नाउन दी होती है और हमें कोई निश्चित अमाउंट का पता चल रहा है. ये वैसे हम पहले कर चुके हैं. ठीक है, विद अ कार्डिनल एडजेक्टिव वी यूज प्लूरल नाउन, प्लूरल वर्ब. बट वेन दीज प्लूरल नाउन शोज सर्टेन अमाउंट, सर्टेन वेट, सर्टेन पीरियड, सर्टेन डिस्टेंस, देन वी यूज सिंगुलर वर्ब. फॉर एग्जाम्पल, 2 tons ऑफ कोल इज नॉट इनफ फॉर हिम. उसका मतलब ये उसके लिए एक निश्चित मात्रा है. ठीक है, 2 टन उसके लिए इनफ नहीं है. ओके, यानी कि जब हमें ये प्लूरल नाउन इंडिकेट करते हैं एक सर्टेन अमाउंट का, सर्टेन डिस्टेंस का, सर्टेन मेजरमेंट का, तो हम क्या करते हैं, सिंगुलर वर्ब लगाते हैं. ठीक है, ओके. सो नाउ लेट्स सी आर रूल नंबर, दिस इज नॉट द रूल बट यू हैव टू जस्ट टेक केयर कि चाहे बेशक आपको प्लूरल दिए हुए हैं, लेकिन लग रहे प्लूरल हैं, लेकिन अगर वो कोई कलेक्शन है तो हमने क्या यूज़ करना है, सिंगुलर वर्ब. तो हम इसके नोट में क्या लिखेंगे, विद द सिंगुलर कलेक्टिव नाउन वी यूज सिंगुलर वर्ब. फॉर एग्जाम्पल, अ बंच ऑफ कीज इज लाइंग ऑन द टेबल, अ फ्लॉक ऑफ शिप इज ग्रेजिंग इन द फील्ड. ठीक है, ये देखिए डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं. रूल नंबर 26 हमें कहता है, विद द फर्नीचर एडवाइज न्यूज इंफॉर्मेशन लगेज बैगेज परसेंटेज पोइट्री नॉलेज डर्ट डस्ट ट्रैफिक इलेक्ट्रिसिटी म्यूजिक ब्रेकेज स्टेशनरी सीनरी सॉरी हाँ सीनरी कन्फेशनरी पोट्री बेकरी क्रॉकरी बिहेवियर आर्मर. वी ऑलवेज यूज सिंगुलर वर्ब. क्यों? क्योंकि सिंगुलर हैं. फॉर एग्जाम्पल, द न्यूज इज ट्रू, न्यूजेज आर ट्रू कभी नहीं होता. ठीक है, थर्ड में देखिए, ऑल हिज लगेज हैज बीन स्टोलन. ओके, तो आप कहोगे कि मैम क्या इनका, इनका कभी कोई प्लूरल होता ही नहीं है. ऑफ कोर्स बेटा, इनका प्लूरल होता है, लेकिन जैसे दिखाया गया है वैसे कभी नहीं होता. यानी कि फर्नीचर का फर्नीचर्स कभी नहीं होता, न्यूज़ का न्यूज़ेज़ कभी नहीं होता. ठीक है, तो फिर कैसे होता है, तो इनका प्लूरल हम बनाएंगे पीसीज करके. ठीक है, जैसे इंफॉर्मेशन है, आ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन, पीसीज ऑफ इंफॉर्मेशन कर देंगे. ठीक है, अगर आइटम है तो आइटम्स कर देंगे. यानी कि हमने उस मेन नाउन का प्लूरल नहीं बनाना है, उसके साथ जो क्वांटिटी दी हुई है उसका प्लूरल बनाइए. ठीक है, जैसे पीसेस, आइटम्स, हीप्स, स्पैक्स, इस तरह से इनका प्लूरल बनाना है. ठीक है, नाउ इसके नोट नंबर 1 में देखिए आप, सब्जेक्ट्स एंडिंग विद एस सीम्स प्लूरल बट वी हैव टू यूज सिंगुलर वर्ब बिकॉज दीज आर द सिंगुलर. फॉर एग्जाम्पल, विद द नेम ऑफ डिजीज लाइक मेजल्स मम्प्स शिंगल्स वी यूज विच फॉर्म, वी यूज सिंगुलर फॉर्म. ओके, विद द नेम ऑफ द प्लेस विद द नेम ऑफ गेम्स लाइक बिलियर्ड्स बॉल्स डार्ट्स वी यूज वॉट, सिंगुलर वर्ब वी विल यूज. विद द नेम ऑफ द कंट्रीज द यूनाइटेड स्टेट्स द यूनाइटेड नेशंस द एथेंस द फिलीपींस वी यूज सिंगुलर वर्ब. With the name of the books, the Arabian Nights, the arms and the men, the rivals, we use singular verb. With the name of the subjects, physics, economics, civics, we use always singular verb.
ठीक है. सो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स हैज बिन गिवन हियर एंड यू कैन नोट डाउन. बट वेन विद द कंट्री प्लूरल वर्ब इज गिवन इट मीन्स इट इज नॉट रेफर टू द कंट्री बट इट रेफर टू द टीम ऑफ दैट कंट्री. ठीक है. फॉर एग्जाम्पल ऑस्ट्रेलिया हैव डिफिटेड इंडिया इन द वर्ल्ड कप. इट मीन्स इट्स नॉट द ऑस्ट्रेलिया बट द ऑस्ट्रेलियन टीम हैव डिफिटेड. वहाँ पर हम फिर मेंबर की बात कर रहे हैं. ओके चलिए. नाउ लेट अस हियर आर रूल नंबर 27. विद जूरी मोब काउंसिल कमेटी ऑडियंस क्राउड फैमिली असेंबली आर्मी क्लास गवर्नमेंट हार्ड पब्लिक. इट मीन्स विद द सिंगुलर कलेक्टिव नाउन वी यूज सिंगुलर वर्ब व्हेन व्हेन दे एग्री एट अ पॉइंट. ओके ऑल्सो यूज सिंगुलर प्रोनाउन इट इट्स इटसेल्फ. फॉर एग्जाम्पल द जूरी वॉज अनएनिमियस इन इट्स डिसीजन. कि एक ही डिसीजन पे एग्री करते तो इसलिए हमने वॉज लगा दिया. ठीक है. जैसे कि जूरी मोब काउंसिल कमेटी ये क्या है सिंगुलर कलेक्टिव नाउन है. इसके साथ सिंगुलर वर्ब लगाना जब वो एक पॉइंट पे मानते हैं. व्हेन दे एग्री एट अ पॉइंट ये जरूर लिखना है आपने. ठीक है. आर्मी हैज़ डिसाइडेड टू डिसोबे इट्स कमांडर. लेकिन इसका एक्सेप्शन हमें क्या कहता है. बट व्हेन द अबव सिंगुलर कलेक्टिव नाउन डिवाइडेड इन देयर ओपिनियन देन यूज प्लूरल वर्ब एंड ऑल्सो यूज प्लूरल प्रोनाउन दे देयर देम देमसेल्व्स. ठीक है. फॉर एग्जाम्पल द जूरी वर डिवाइडेड इन देयर ओपिनियंस. ओके वर लगाएंगे फिर हम. क्यों? क्योंकि वो अलग अलग राय दे रही हैं. ठीक है. ओके ऑल दिस हैज बीन गिवन. सो आर नेक्स्ट रूल रूल नंबर 28. इट मीन्स आपका कौन सा होगा एक एक नंबर हमने बढ़ाते जाना है. 24 दो बार दिया गया था इस वजह से. सो रूल नंबर 29 सेज विद कार्डिनल एडजेक्टिव 1, 2, 3, 4 एटसेट्रा. विद दीज कार्डिनल एडजेक्टिव वी हैव टू यूज डजन हंड्रेड थाउजेंड नॉट द प्लूरल फॉर्म ऑफ दीज वर्ड्स. ठीक है. कैसे? कि वो कहता है डजन्स हंड्रेड्स थाउजेंड्स नहीं लगाने. फॉर एग्जाम्पल टू डजन पेंसिल्स आर हियर नॉट डजन्स. ठीक है. टू डजन्स 500, 6,000 ये कभी नहीं होता. सिर्फ डजन होता है. अगर इनके साथ क्वांटिटी दी होती तो डजन होता है बस. टू डजन्स नहीं है सिर्फ टू डजन होना चाहिए. ठीक है. लेकिन इसका नोट नंबर वन क्या कहलाता है. इफ द कार्डिनल एडजेक्टिव्स आर नॉट गिवन देन यूज डजन्स हंड्रेड्स थाउजेंड. इट मीन्स जहाँ पे क्वांटिटी यूनिट्स नहीं लिखी होती तो वहाँ पे आप डजन्स हंड्रेड्स और थाउजेंड्स लिख सकते हैं. जैसे एग्जांपल देखिए थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स. ठीक है. थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स हैव पास्ड डजन्स ऑफ बनानास हैव बीन बॉट. इस तरह से. ओके रूल नंबर 29 कहता है विद द पीपल पुलिस कैटल शिप डियर पीजेंट्री जेनेट्री पोल्ट्री कैवलरी वी हैव टू यूज ए प्लूरल वर्ब ऑल दो दे सीम सिंगुलर. ठीक है. बट वी हैव टू यूज प्लूरल फॉर्म क्योंकि ये प्लूरल है. चाहे बेशक दिखने में सिंगुलर लगे लेकिन ये प्लूरल होते हैं. ठीक है. क्योंकि एक पूरा कलेक्शन होता है. जैसे कि द पुलिस आर चेजिंग द थीव्स. ठीक है. तो फिर जब एक पुलिसमैन पकड़ेगा तो क्या कहेंगे. अ पुलिसमैन इज चेजिंग द थीव्स. ऐसे होगा फिर. ठीक है. पीपल है तो पीपल ऑफ बिहार आर लेबोरियस इज नहीं होता कभी भी. ओके इस तरह से ये सारे आपको एग्जाम्पल बताए गए हैं. ठीक है. चलिए अब हम क्या करते हैं रूल नंबर 30 पे पहुंचते हैं. विद हार्डली स्केर्सली रेयरली सेल्डम नेवर वी ऑलवेज यूज वर्ब अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस. जैसे हार्डली डज ही गो टू स्कूल. ये नेगेटिव सेंस में यूज होते हैं हमेशा. वो मुश्किल से ही स्कूल जाता है. हार्डली रेयरली स्केर्सली का मतलब मुश्किल से ही. सेल्डम मतलब कभी कभार. नेवर का मतलब कभी नहीं. तो कहते हैं हार्डली डज ही गो टू स्कूल. ठीक है. अगर वो यू में होगा हार्डली डू यू गो टू स्कूल फिर वो डू हो जाएगा. यानी कि जब ये वर्ड आते हैं हार्डली स्केर्सली रेयरली सेल्डम वी हैव टू यूज वर्ब अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस. ओके सो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड अ 30 रूल्स. आई थिंक यू अंडरस्टैंड इट वेरी वेल. स्टिल इफ यू हैव सम डाउट देन आस्क मी. थैंक यू वेरी मच. हैव अ नाइस डे.